क्या तुमने सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? क्योंकि हमें बचपन से यही सिखाया, जब भी हमें कोई याद करता है तो हमें हिचकी आती है। और तुम भी यही सोचते हो तो तुम भी गलत हो। तो देखो, हमारे लंग्स और हमारे स्टमक के बीच डायफ्राम होता है, और ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता है जब भी हम सांस लेते हैं, ताकि हमारे लंग्स को जगह मिल सके अपने अंदर हवा भरने के लिए। तो कई बार हम इतनी ठूस ठूस कर जल्दी जल्दी से खाना खाते हैं कि पेट में हवा जाने के लिए जगह नहीं बचती, जिससे हमारा पेट फूल जाता है। पेट के फूलने पर डायफ्राम पर दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से अचानक से वो झटके मारते हैं। इससे लंग्स भी अच्छे तरह से काम नहीं कर पाती। इसकी वजह से जो सांस लेने और छोड़ने वाली मसल है उसके भी दौरे पड़ने शुरू हो जाते हैं, और इसी की वजह से हमें हिचकी आती है।